जैसा कि दोस्तों आप सबको बता दूं, काफ़ी भाई लोगों का कमेंट आ रहा है कि भाई मेरा फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है। जैसा कि दोस्तों मैं अपना फेसबुक ऐप को मैंने ओपन किया, ओपन करने के बाद कोई भी यहाँ से मैं देख लेता हूँ, तो यहाँ पर दोस्तों मेरा सब स्टोरी में जितने भी स्टोरी है दोस्तों, वहाँ पर जितने भी फेसबुक स्टोरी है उसमें साउंड आ रहा है। अगर आपको मैं ये साउंड फेसबुक स्टोरी में नहीं आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करना है पूरे तरह जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए। मैं आपको एक सेटिंग बताऊंगा जो कि सेटिंग से काफ़ी यूट्यूब पर आप वीडियो देखे कि सेटिंग करेगा, मतलब क्या एक फोरे आप क्लियर चैट करिए, फलान चिलान डाटा के अपडेट करिए, फलान चिलान करिए तो आपका स्टोरी का साउंड आ जाएगा। लेकिन फिर भी नहीं आया। लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आसान तरीके से आप सब अपना फेसबुक में दोस्तों आसान तरीके से आप अपना स्टोरी लगा सकते हैं। मतलब जो भी स्टोरी होगा दोस्तों तो आसान तरीके से स्टोरी का आप साउंड ला सकते हैं। ठीक है, पूरा सारा जानने के लिए इस वीडियो को फुल वॉच करते रहे। कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को आपको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद इसी सर्च बॉक्स पे जाना, वहाँ पर जाने के बाद सर्च करना है फेसबुक। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही आप फेसबुक लिखेंगे तो यहाँ पर आपका फेसबुक आ जाएगा। आने के बाद अब यहाँ पर काफ़ी भाई लोग यहाँ पर कहते हैं कि मैं अपडेट कर दिया हूँ तभी ये प्रॉब्लम आया है, पहले नहीं अपडेट नहीं किया था तो ये प्रॉब्लम मेरे को नहीं देखने के मिला था। जैसे कि आपको मैं बता दूँ, मैंने अभी अपडेट नहीं किया हूँ तो ये अभी मेरे को प्रॉब्लम नहीं देखने के मिल रहा है। अगर मैं अपडेट कर दूंगा तो मेरे को ये अपडेट मतलब कि प्रॉब्लम देखने के मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं क्या करूँगा, कुछ नहीं करूँगा, सबसे पहले मैं आपके सामने पहले अपडेट ही कर लेता हूँ, देखता हूँ दोस्तों मेरे को ये प्रॉब्लम आता है कि नहीं आता है। ठीक है, तो यहाँ से जल्दी से मैं अपडेट कर लेता हूँ क्योंकि मेरा नेट भी फास्ट चलेगा। यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं, मतलब 1 सेकेंड और 2-4 सेकेंड लगेगा यहाँ पर अपडेट होने में, तो अपडेट हो चुका है। यहाँ पर आप लाइव प्रूफ दोस्तों देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अपडेट मेरा हो चुका है। बस यहाँ से ओपन का ऑप्शन आएगा और ओपन मैं क्लिक करूँगा और आपको मैं लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। ठीक है, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। ठीक है, जल्दी से अपडेट हो चुका है। तो गाइज यहाँ पर आप दोस्त देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपडेट कर दिया। अब यहाँ से मैं ओपन में क्लिक करता हूँ। आपको मैंने बोला था ना कि आप अगर अपडेट कर दिए होंगे तो आपको ये प्रॉब्लम आता हुआ। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ से मैं साउंड कम करता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ से मैं रील को मैं क्लिक करता हूँ। अभी आप तो देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इस रील में दोस्तों मतलब स्टोरी में अभी साउंड आ रहा था। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर भी साउंड आ रहा था। अगर मैं स्टोरी लगाऊंगा भी दोस्तों तो यहाँ से देखिए मेरे स्टोरी में लगाने पर भी दोस्तों जैसे कि दोस्तों देखिए साउंड आ रहे। तो अब बताइए दोस्तों, अब आपको प्रॉब्लम अभी भी आ रहा है तो तो अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर, आपके फ़ोन में सेटिंग का आइकन में ऑप्शन ऐप दिया होगा, सेटिंग वाले ऑप्शन पर आपको जाना है। जाने के बाद यहाँ से ऐप में आपको जाना है दोस्तों, ऐप्स में जाना है। ऐप्स में जाने के बाद यहाँ पर ऐप्स मैनेजर में आपको क्लिक करना है। ऐप कॉर्नर दोस्तों दिख रहा है ना, तो ऐप कॉर्नर पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फेसबुक क्लिक करना है। फेसबुक क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको मैं बता दूँ, यहाँ पर आपका ऑफ होना चाहिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ऑफ होना चाहिए। ठीक है, होने के बाद अब आपको क्या करना, ऐप में जाना है। यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने मिलेगा, ऐप मैनेजर पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फेसबुक का आपको ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, फेसबुक ऐप का। ठीक है दोस्तों, फेसबुक पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फॉरेस्ट स्टॉप लिखा है, फॉरेस्ट स्टॉप क्लिक करना। फॉरेस्ट स्टॉप क्लिक कर देने के बाद अब जो भी आपका अब प्रॉब्लम होगा फेसबुक में वो आपका ठीक हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, फॉरेस्ट स्टॉप कर देने के बाद ये नहीं मैं किया हूँ दोस्तों कि आप क्लियर चैट करें, क्लियर डाटा करें। ठीक है, तो फॉरेस्ट स्टॉप अभी तक यूट्यूब पर ऐसा आपको कोई नहीं बताया होगा। ये प्रॉब्लम आप आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो बैक करना, बैक करने के बाद अब आपको अपना फेसबुक ऐप को आपको ओपन करना। ओपन करने के बाद अब यहाँ देखिए तो अभी भी अब आपका ठीक हो जाएगा। देखिए आ गया ना, मतलब मेरा भी तो ऑलरेडी था। आपके में यदि अभी भी प्रॉब्लम आए तो कमेंट करिए, मैंने आपको बता दिया। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों।